टैबलेट वेंटिडॉक्स ब्रो क्या है, इसका यूज क्या है और इसका डोज क्या है। वेंटिडॉक्स ब्रो, इसका फार्मूला है डॉक्सीफाइलिन एंड एम्ब्रोक्साल हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट। यह टैबलेट स्टिप पैक में होता है, 3 × 10 टैबलेट। इस डिब्बे में 3 स्टिप होते हैं। टैबलेट दिखने में कुछ इस प्रकार का दिखता है। इसका प्राइस है 96 रुपया और कंपोजिशन है इसका ईच अनकोटेड टैबलेट कंटेन डॉक्सीफाइलिन 400 mg, जो कि अस्थमा के पेशेंट को दिया जाता है, गले का सांस क्लियर करता है। और एम्ब्रोक्साल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg, जो कि खांसी के लिए दिया जाता है। एक प्रकार का एक्सपेक्टोरेंट